अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बट्टा फास। मैं हूँ अहमद नकवी, मेरे साथ उस्मान समी तीन। और यू नो, सब लोग को मुबारक हो, बिकॉज पिछले 4.5 घंटे से मेरी जिंदगी के सबसे मनहूस तरीन वक्त गुजर रहा था। और मैं यही सोचता इसलिए मैं हॉरर मूवीज नहीं देखता। आई डोंट नो व्हाई पीपल वॉच दोस, बिकॉज आई डोंट नो व्हाई आई वॉच पाकिस्तान क्रिकेट, बिकॉज वही है कि वो एक हॉरर मूवी है। एक्चुअली मेरे पास बहुत सारी एनालॉजीज हैं, बट इट वॉज हॉरेबल। और एटलीस्ट लाइक अभी इतना मेरे दिल के ऊपर से एक वजन उतरा है कि अब ख़त्म हो गया। मतलब ठीक है, इट इज़ आई थिंक हमारी हिस्ट्री की वर्स्ट एवर डिफीट, शायद इसको आप कह सकते हैं। आई थिंक ऑब्वियसली आयरलैंड 2007 इसके करीब करीब की थी, उसकी रियल लाइफ इम्प्लीकेशंस, बॉब वुलमर की ट्रैजिक डेथ ऑब्वियसली इज़ अ वेरी कम्प्लीटली डिफरेंट रियल्म ऑलटुगेदर। मगर जहाँ तक अगर स्पोर्टिंग ओकेजन की बात हो तो मेरे ख्याल में द वर्स्ट एवर डिफीट। बट इट वॉज सो एक्सक्विजिटली टॉर्चरस के उसका मतलब जो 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 यू नो द जो मैच लुत्फ ले रहा था हमें तड़पाने में, get you know we get to 15 of the last over as Harris and I felt you know okay I'm not too sure about Harris but he gets it down to 5 of 1 aur wahan pe main tha okay this should be it and then they give the over to Amir and hamare saathi Usman hi ne ek bada khoobsurat mazmoon likha tha Amir ki clutch bowling pe and there's no doubt about it Amir has not once but twice in big finals bowled big spells but he bowled like the most meltdown over imaginable or uske baad you know the last few overs of Pakistan bowling I think like if we're going to be rational about it and I tweeted this I think they tell you exactly what value a Yorker holds in T20 cricket even to this day that if you get it right which Amir did if you remember in the penultimate over of the actual game yeah it is like still hands down the delivery to bowl in these situations very difficult to and the problem is that it's very difficult to always get right 6 out of 6 and Harris poor guy he got 2 wrong one slightly wronger than the last one the last one was actually just a good shot because it was a very very low full toss he only missed by a little bit that Yorker but it costs you And Amir aiming for that Yorker consistently in the super over is what kind of, you know, cost. I'm not going to say it cost Pakistan in the end, by the way, because the US up, jo ek Pakistani innate tension jo hota hai na, jo har game pe Pakistan tension leta hai, pura Pakistan tension apna channel karta hai game ke andar, wo aap agar hatayin, USA bossed this game until 37 out of 40 overs, they bossed this game, they controlled it. Agar Pakistan jeet jata, रेगुलर टाइम में या सुपर ओवर में तो दैट वुड हैव बीन अ स्टील यू नो कुछ दिन पहले मैं ऐसे मजाक में हम लोग आई थिंक ग्रुप ही भी बात कर रहे थे तंग आके मैं मजाक में कह रहा था कि हाँ अपसेट हो जाएगा चूंकि पाकिस्तान जीत जाएगा मजाक क्या मैं बोल रहा था बट एक्चुअली इफ दे हैड वन दिस फ्रॉम द सिचुएशन दैट दे फाउंड देमसेल्व्स इन इट वुड हैव बीन एन अपसेट बिकॉज 9 times out of 10 यू एक्सपेक्ट द टीम इन द सिचुएशन दैट द यूएस वॉज इन व्हाइल चेसिंग for up until the 17th 18th over 9 times out of 10 they coast home you know so wo obviously a little bit of an experience a little bit of very good bowling Amir ki it caught them it kind of pushed them back a little bit but rationally speaking 37 out of 40 overs they were completely on top and it should be a real worry for Pakistan how on top of the game the US was throughout ke aap agar is tarah se dominate ho rahe ho from by an associate side and you know it's not ke the US is a weak side or anything they're not but they are an associate side and you're expected to be a better side than them if you're being bossed by them like this then you've got serious questions to ask about you know what your team is doing and where it's going which hum log pure saal hi se yahi keh rahe hain ke Pakistan ki jo T20 team hai is saal ki shuruaat se yahi किस्म की परफॉर्मेंसेस पे यू नो आयरलैंड से आप हार चुके हैं न्यूजीलैंड की एक बहुत ही डिप्लीटेड टीम से आप 2 games हारे हैं इंग्लैंड ने तो आपको ऐसे हराया है कि आप कोई एसोसिएट टीम हो और आप एक लोअर रीचेस की एसोसिएट टीम हो आप ये नहीं कि आप एक टॉप परफॉर्मिंग एसोसिएट टीम हो आप लोअर रीचेस की एसोसिएट टीम हो वैसे आप इंग्लैंड ने आपको हराया है सो इट्स बीन हैपनिंग एंड इट्स क्वाइट स्केरी हाउ मच दे हैव काइंड ऑफ फॉलन बिहाइंड
from being the finalists two less than 2 years ago? तो देयर इज अ कपल ऑफ कैवियट्स दैट मैं इसमें मैं फेंकना चाहूंगा, और फिर मैं अमेरिका की तरफ भी आते हैं कि मैं यही कहूंगा कि आई थिंक, मतलब आई डोंट थिंक पाकिस्तान प्लेयर्स हैव फॉलन दैट फार बिहाइंड, राइट? लाइक कि अगर आप याद करें, यू नो 2012 से 16 का जो मरहला था, तो उसमें अक्सर जब पाकिस्तान की टीम खेल रही होती थी, यू कुड टेल दैट दिस टीम इज नोवेयर नियर. लाइक उस दिन किसी ने कहा था कि पॉइंटेड आउट दैट द एरा फ्रॉम 2007 टू 11 पाकिस्तान कंसिस्टेंट वन वन टाइटल, मेड वन फाइनल, वन सेमीफाइनल, इवन दो देयर वाज ऑल काइंड ऑफ केओस इन बिटवीन, बट यस दैट वाज, यू नो, उसके बाद से एक जवाल आया था और उस वक्त पाकिस्तान हैड रियली फॉलन बिहाइंड. आई वुड से इट्स नॉट रियली दैट वी फॉलन बिहाइंड सो मच, बट लाइक ये, यू नो, आई थिंक एक वजह जिसकी वजह से शायद स्पोर्ट्स को एज अ जर्नलिस्ट देखने में, यू नो, द मैजिक गोज अवे, बट आई थिंक इट्स अ गुड वे ऑफ अंडरस्टैंडिंग इट इज अगर आप उसको जॉब की तरह देखें और इनके एम्प्लॉयर इज जनरली क्रेजी, बट इज हैविंग अ रियली क्रेजी ईयर वेयर देयर वाज अ चेंज राइट बिफोर द पीएसएल स्टार्ट्स एंड द इन द मिडल थ्रू द पीएसएल द न्यू गाय किक्स आउट कैप्टन्स, गेट्स रीइंस्टेट्स द ओल्ड कैप्टन हु, यू नो, ऑब्वियसली फाइनल में कोई और पहुंचा, ये वो फलाना ढिमकाना, और उसके बाद सीधा उनको मिलिट्री कैंप भेज दिया विदाउट एनी काइंड ऑफ ब्रेक्स. देन यू कम बैक लाइक, यू नो, द कोचिंग सिचुएशन इज अप इन द एयर, द फ्यूचर ऑफ द कैप्टेंसी इज ऑल्सो अनक्लियर, और बाबर को आप लाए हो, बट यू नो देयर इज वेरी रिसेंट एविडेंस दैट बाबर हिमसेल्फ वाजंट बैक बाय द प्रीवियस एडमिनिस्ट्रेशन. सो इट्स जस्ट बिन लाइक, यू नो, आई फील ऑब्वियसली लोग कहते हैं कि आप प्लेयर्स को अब उस आई नो लाइक, यू नो, मैनी पीपल गेट इरिटेटेड कि आप लोग क्यों नहीं प्लेयर्स को, वाई डोंट यू क्रिटिसाइज, लाइक वाई यू मेकिंग एक्सक्यूजेज विद दिस दैट एंड द अदर, बट आई फील, यू नो, वेयर देर इज अ डिफरेंस देर इज लाइक दैट कैन बी क्रिटिक, यू शुड पॉइंट इट आउट, बट यू नो आई फील ओवरऑल लाइक पाकिस्तान इज नॉट फार अवे फ्रॉम बींग गुड इनफ टू डिफीट Maybe England on a good day, and you know, Ireland's and America's of the world. I don't think this team has fallen behind. Like, I think that's the format. That's the nature of the format. I think अगर yes, आप yes. पाकिस्तान को ऑब्जेक्टिवली देखें इस साल में, लाइक आई नो यू नो यू डोंट रेट बायलैटरल सीरीज टू हाईली, बट इन अ T20 वर्ल्ड कप I thought that ईयर, was a we don't rate bilateral series too ओके high. Yeah. नो How has बट become? इन अ वर्ल्ड कप ईयर, व्हेन यू बिल्डिंग अप टू इट, दे अस्यूम सम काइंड ऑफ सिग्निफिकेंस, राइट? दे अस्यूम सम काइंड ऑफ सिग्निफिकेंस इफ ओनली कि आप अपनी टीम कॉम्बिनेशन परफेक्ट कर लें, आप कुछ स्ट्रैटेजीज ट्राई कर लें, आप कुछ वेज ऑफ प्लेइंग ट्राई कर, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ, साढ़े नहीं चौदह नहीं मैं साल रिजल्ट पे भी नहीं जा रहा हूँ, मेरी बात सुन जाए. लो, मेरी बात सुन लो, ओके मेरी बात सुन लो, मैं रिजल्ट पे भी नहीं जा रहा हूँ, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि इस साल जो 16-17 मैचेस पाकिस्तान के हुए हैं, एक अभी टूर्नामेंट प्ले में हो गया, बट ऑल द अदर मैचेस दैट पाकिस्तान हैव प्लेड, फॉरगेट द रिजल्ट्स, कुछ आपको एक कंसिस्टेंट अप्रोच या कुछ एक ट्राइंग टू बिल्ड एन आइडेंटिटी आपको, एंड ओके दे हैव बीन हैम्पर्ड बाय द फैक्ट दैट शाहीन कैप्टन था, फिर बाबर बन गया, कोचेज आपके बदले हैं, आपकी पूरी एडमिनिस्ट्रेशन चेंज हुई है, बट देयर इज अ कोर ग्रुप ऑफ प्लेयर्स हु हैव बीन इन दिस टीम टुगेदर फॉर अ व्हाइल नाउ, हु यू should be able to kind of trust to forge somewhat of an identifiable identity and a way of playing that is identifiably yours. Pakistan ka abhi tak way of playing hai ki yaar bas hum chase kar lein, hame chance mil jaye chase karne ki 160 170 hum kar lenge, uske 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 aage peeche nahi hilte hain, you know, नहीं, and बल्कि that's कोर वाली, जो कोर हाँ वाली हाँ आर्ग्यूमेंट के खिलाफ मैं ये कहूंगा कि आई फील when Babar gets removed from the captaincy in the white ball formats, वहां से आई, मतलब T20 में बेसिकली जब आ जाता है शाहीन और शान आ जाता है टेस्ट कप्तानी में, बट वहां से आपका वो एरा बाबर का खत्म हो रहा था. और मैंने भी पहले भी हमने बात की है कि आपके पास PSL के सक्सेसफुल कैप्टन्स हैं इन द विंग्स हु वर ऑल काइंड ऑफ वेटिंग, एंड यू नो शाहीन हैड अ रियली गुड सक्सेस, यू नो, रन ऑफ टू विन्स एंड ऑन द ट्रॉट. तो रिजवान ठीक है, बाबर के शायद वो नहीं हो, बट लाइक, यू नो, ही इज हैड सक्सेस, शादाब हैड सक्सेस. तो ये
पहले भी मुझे लग रहा था कि एक अर्से तक दे वर ऑल कमिंग अप टुगेदर, देयर वाज अ लॉट ऑफ हार्मनी देयर, बट एट सम पॉइंट स्पेशली नाउ विद द चेंजेस मेड, ड्रेसिंग रूम का माहौल बदलना था. और उस पे फिर और के आमिर एंड इमाद हु ओपनली क्रिटिसाइज्ड पीपल ऑन दिस टीम एंड वर लाइक वेरी लाइक क्रिटिकल ऑफ द होल सेटअप, एंड वो भी वापस आए. एंड ऑब्वियसली लाइक अगेन आई एम नॉट सेइंग कि दैट मेक्स लाइक दे आर कॉजिंग एनी प्रॉब्लम्स, आई एम जस्ट सेइंग कि जो माहौल है टीम के इर्द गिर्द वो इतना इतने एज यू आर सेइंग लाइक दिस इज नॉट बीन एनी डिसर्नेबल आइडेंटिटी. और इट्स लाइक आई थिंक कि वन थिंग दैट लोग कहेंगे कि आप एक्सक्यूजेस बना रहे हैं, मगर आई थिंक इट्स एक्चुअली सिम्टमैटिक कि आपको नजर आ रहा है जो नए खिलाड़ी आ रहे हैं, देव ऑल हैड अ हॉरिबल रन इन द नेशनल साइड यार एंड मे देखो, बी एक एक चीज माहौल है, ये तुम सब कुछ जो बोल रहे हो ना, इट्स एब्सोल्युटली फाइन, इट्स एब्सोल्युटली अंडरस्टैंडेबल. इफ वी वर डिस्कसिंग अ पाकिस्तान लॉस टू इंडिया फॉर एग्जांपल, कैन वी जस्ट डाइजेस्ट द फैक्ट दैट पाकिस्तान लॉस टू द यूएस टुडे? दिस इज द यूएस. तो आपकी जो भी टीम है ना, विद नो डिसरिस्पेक्ट टू द यूएस, विद नो डिसरिस्पेक्ट टू द यूएस, वट एवर योर पाकिस्तान साइड इज, हाउ एवर बैड यू आर, यू शुड बी 8 days out of 10, I'll say. 8 days out of 10, you should be beating that side. Maybe today was one of your 2 days, actually. एक चीज अब मैच की तरफ थोड़ी तफसील में आते हैं, बट एक चीज मैं यही कहूंगा कि अगेन हमने इस पे बात भी की थी कि इन्होंने बांग्लादेश को अभी 2-1 हराया है, सो नॉट द ओनली टेस्ट प्लेइंग साइड दे हैव टेकन डाउन, फुल मेंबर साइड दे हैव टेकन डाउन. दूसरी बात कि अभी आज एनबीए फाइनल्स शुरू होंगे, अब तो जो वेस्टर्न कॉन्फ्रेंस फाइनल्स थे उसमें जो है ना एक बड़ी बात हो रही थी कि द मिनेसोटा की जो टीम थी उनका एक 22 साल का प्लेयर इज देयर बेस्ट प्लेयर, एंड पीपल वर लाइक कि ओ यू कांट विन द फाइनल सो यंग, यूजली द लैक ऑफ एक्सपीरियंस कॉजेज यू टू फॉल एट सम स्टेज बिफोर दैट, एंड पीपल वर लाइक एंथनी एडवर्ड्स हैज अराइव्ड, ही इज लाइक स्किप दैट स्टेप, और वो जो है डजंट मैटर इफ ही डजंट हैव एक्सपीरियंस एक्सेप्ट देन ही लूजेस एट द वेस्टर्न कॉन्फ्रेंस एक मिनट, एंथनी एडवर्ड्स ये फाइनल्स. वो ईआर वाला गंजा वाला डॉक्टर? नहीं, रेफरेंस No one will get that reference, so thank you for लॉस्ट ऑन यू इफ यू नेवर वॉच्ड that. ईआर, बट श्योर. Thank God for that. उस बगैर मैंने ये नोटिस किया है कि ना जब जो टीमें अगर यूएसए आयरलैंड जो भी बांग्लादेश वगैरह जब ये ऐसी सिचुएशंस में और टीमों के खिलाफ होती है ना, सो दैट्स व्हेन दे लूज देयर नर्व, लाइक वेयर दे लॉस्ट देयर नर्व अ लिटिल बिट इन दोस लास्ट 3 ओवर्स अगेंस्ट पाकिस्तान टुडे. बट पाकिस्तान के खिलाफ हमेशा ना वो अपना वो लैक ऑफ एक्सपीरियंस वाला स्टेप एक्चुअली स्किप कर लेते हैं, लाइक दे मैनेज टू अचीव दैट फाइनल गोल कि यार यहाँ पे फटनी चाहिए आपकी, मगर जैसे अमेजिंग. Yeah, Anthony Edwards. Sorry. तो वहां पे जहां पे जो दूसरी टीमों के खिलाफ आई थिंक एक इनएक्सपीरियंस साइड का इनएक्सपीरियंस दिखाई देता है, पाकिस्तान इज सच एन अमेजिंग टैब्यूला रासा टीम के वो कुछ भी हो सकती है. तो वो मतलब के उस आप एसोसिएट साइड हो, लाइक देयर वाज आई थिंक बाय दिस फर्स्ट टाइम दैट इफ्तिखार हिट्स हिम, उसके बाद जो उनका वो बॉलर था लाइक उसकी शक्ल में मुझे लगा कि लाइक मे बी इट्स हिटिंग हिम कि ओ मैन अब मैं सुपर ओवर करा रहा हूँ वर्ल्ड कप में इन टेक्सास, और लाइक द मोमेंट्स मे बी गेट्स टू यू राइट, बट उस नेक्स्ट बॉल पे उसने आउट कर दिया. लाइक पाकिस्तान के खिलाफ इन टीमों की मोमेंट्स इज नेवर टू बिग, बिकॉज लाइक पाकिस्तान ऑन द अदर हैंड रिजवान एंड आमिर टू ऑफ द मोस्ट एक्सपीरियंस T20 प्लेयर्स, ब्रैडमैन ऑफ T20s एज वाज ट्वीटेड नोटोरियसली, उसने एक तो वाइड पे वाइड कराई जा रहा है और आपको पता है वो रन ले रहे हैं, एंड देन आमिर डजंट गो एंड बैक अप द स्टंप्स, रिजवान थ्रोज इट वाइडली एट द बॉलर्स, एंड लाइक ऑब्वियसली आई एम नॉट सेइंग दैट्स वेयर वी लॉस्ट द मैच, बट दैट लैक ऑफ कंपोजर वॉज वाइल्ड. लाइक एंड वहां पे मुझे जैसे वही आई एम सॉरी टू डू दिस बट द बाबर्स कैप्टनसी, लाइक आई थिंक वन ऑफ द थिंग्स दैट आई नोटिस वाज व्हेन हारिस गेट्स हिट फॉर 4, बाबर इज येलिंग आई थिंक एट हारिस के थोड़ी आगे करानी थी या आगे क्यों कराई थी और समथिंग लाइक दैट, एंड थ्रू आउट लाइक आमिर इज ओवर एज वेल, लाइक ही इज बोलिंग दोज वाइड एंड देर गेटिंग देर मेसिंग स्टफ अप, no one's kind of coming in, and this is where Babar has to come in, really the captain has to come in being like okay guys calm down chill out we've got this we're the better team blah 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 blah, like
आई थिंक ये बहुत ज्यादा लाइक दिस इज एंड दिस इज वेयर यू नो इट डज मेक अ डिफरेंस कि आपके पास अभी भी वही टीम मोर और लेस है और इन सम वेज एवरीवन इज प्लेइंग देयर ओन रोल के मतलब दिस इज व्हाट आई डू आई एम गोना ट्राई एंड डू दैट बट देयर इज नो कोहिजन टू एनी ऑफ दिस एंड आई थिंक आई लेट यू टॉक इन ग्रेटर डिटेल कि मैंने ये देखा कि परफेक्ट किया बाबर ने कि एंडेड अप टॉप स्कोरिंग तो यू नो लोग कहेंगे प्लीज कैन पीपल एक्सप्लेन हाउ दिस इज बाबर्स फॉल्ट एंड एज यू पॉइंटेड आउट ही हैड मेड 4 runs इन द पावर प्ले सिक्स Yeah, he was ओवर्स 4 of 14 in the power play. Which is, at least for Pakistan, I think just off a quick scan of records, इससे कम टोटल इंडिविजुअल स्कोर पावर प्ले में T20 में सिर्फ एक शख्स ने बनाया है, और वो हमारे साबिक फॉर्मर डिक्टेटर, सॉरी डायरेक्टर ऑफ क्रिकेट एट PCB मोहम्मद हफीज ने माशाल्लाह एक मैच में 2012 में शायद 3 run बनाए थे पावर प्ले में बट वो एक अनबीटन. सेमीफाइनल था हाँ ओके ठीक है एंड नॉट अ स्टिल गुड गेम अगेंस्ट एन एसोसिएट टीम द पॉइंट इज कि यार आई डोंट नो लाइक हाउ एंड बाबर डिड लुक लाइक ही वाज स्ट्रगलिंग. ही कुडंट टाइम इट इनिशियली, देन ही कुडंट प्लेस इट, और स्ट्रगल कर रहा था. बट आई डोंट नो मैन, 4 of 14 इज लाइक अबिज्मल. एंड नाउ Like you're losing wickets at the other end, but still. And you know, Pakistan was just, they were careless like this. They played throughout a complacency ke saath, which allowed them to get kind of bossed by the US. So, you know, like Shadab, the dismissal, aapki partnership set thi, you were still not in the death overs. I think 12th over mein out hai, 13th over mein Shadab out hua hai. Shadab, just pure poor execution of that shot. Usman Khan, I mean, I know there was a bit of debate about whether, you know, what kind of shot that was, but execution again of Azam Bishara, first bowler again, seems like his life has been reduced to like first ball dismissals and, you know, taking down his Insta timeline. I feel bad for him. I feel terrible for him. But, you know, it's all about this. And then with the ball, इतनी इतनी केयरलेसनेस बॉल के साथ, इतनी केयरलेसनेस अगेन बॉलिंग इनिशियली विद द प्लान कि बस हाँ ये तो जीतना है हमें, तो इफ वी जस्ट कीप डूइंग व्हाट वी डू और व्हाट वी नोन फॉर, सो वी बोल फुल बट वी एक्चुअली आर स्विंगिंग इट डाउन द लेग साइड टू ऑफन, देन वी जस्ट गोना विन दिस. यू नो इट जस्ट फेल्ट लाइक ए केयरलेसनेस थी. एंड लाइक आई सेड, दे गॉट टू अ सिचुएशन वेयर दिस केयरलेसनेस कंपाउंडेड इटसेल्फ बाय द यूएस प्लेइंग एक्सलेंट क्रिकेट. यू नो द यूएस फील्डेड बेटर, दे बोल्ड बेटर, दे बोल्ड स्मार्टर, दे बैटिंग स्मार्टर. It was compounded, and they got to the stage where अचानक से आप बैठे हुए हैं कह रहे हैं कि यार ये तो US is strolling to this victory, like strolling. और you know they only got back into it, एक बॉल चेंज हुई थी, आई थिंक US की इनिंग्स में एक बॉल चेंज करी थी पाकिस्तान ने, एंड दैट बॉल स्टार्टेड रिवर्सिंग. एंड ऑलरेडी आई सॉ समबडी ऑन ट्विटर, नॉट जस्ट समबडी बट रस्टी सरॉन, आई थिंक इट इज ऑफिशियल अकाउंट, हु हैज सेड कि ये तो टैम्परिंग हो रही थी बॉल के साथ. वट एवर इट वॉज, It was only at that point, you know, death overs, do teen achhe hue, that you thought, okay, they might have actually saved this. Actually, they didn't deserve to. And Aaron Jones totally deserved to like be the clutch guy again for the US. You know, 2 games in a row. That 6 of Harris is going to go down as one of the most famous shots, I think, in the history of US cricket. Like the ball was there to be hit, but still, you got to execute. You know, aapko us situation mein execute karna, that's big. आपको शायद एट दैट मोमेंट द बिगनेस ऑफ द सिचुएशन डजंट हिट यू एंड यू आर एक्टिंग मोर ऑन इंस्टिंक्ट, बट यू स्टिल गॉट टू पुल इट ऑफ. तो यू नो ऑल दीस केयरलेस मिस्टेक्स एंड देन द मोस्ट टेलिंग मोमेंट, सॉरी आई जस्ट एंड ऑन दिस पॉइंट, द मोस्ट टेलिंग मोमेंट फॉर मी, मुझे लगा जब ये सुपर ओवर का जब बिफोर पाकिस्तान केम आउट टू बैट, यू नो द US टीम वॉज आउट ऑन द फील्ड एंड रेडी, और पाकिस्तान पता नहीं किस आर्ग्यूमेंट में फंसे हुए थे, किस बहस में फंसे हुए थे, 3-4 मिनट कोई निकल नहीं रहा था, कोई आ नहीं रहा था. एंड इट फेल्ट लाइक एट दैट मोमेंट कि एक्चुअली द रोल्स हैव कंप्लीटली बीन रिवर्स्ड. पाकिस्तान इज द साइड दैट इज कंप्लीटली फेयरफुल ऑफ लूजिंग, और US इज द साइड दैट इज लाइक एक्सपेक्टिंग द विन. वो बाहर खड़े हुए ऑस्ट्रेलिया जैसे पुराने जमाने में ऑस्ट्रेलिया खड़े रहते थे बाहर के, बस आ जाओ हम तो हैं यहाँ पे, और पाकिस्तान सोच रहे हैं यार हम किसे भेजें, रिजवान बाबर को ना भेजते हैं, अच्छा चलो शादाब को 3 भेज देते हैं, आजम खान इसे भूल जाओ, इफ्ती को भेज देते हैं चाचू को. लाइक इट वॉज लाइक वॉट इज हैपन, यू नो उस वक्त आप इतना डिले कर रहे थे, तो दैट आई थॉट वॉज लाइक वन ऑफ द टेलिंग मोमेंट्स ऑफ द गेम.
that Pakistan were actually looking fearful and nervous coming out to bat in that Super Over? Well, I think तरीके में कि it was like symbolic, क्योंकि मुझे वही power play का मैंने इसलिए जिक्र किया कि मुझे उसी वक्त से पाकिस्तान के तमाम batters शादाब भी struggle कर रहा था, like वो ऐसे खेल रहे थे like headingly में match हो रहा है, बहुत ज़्यादा परेशानी से उन्होंने खेला था. And what was getting frustrating was that when they were middling it, तो सीधा fielder को मार रहे थे. Shadab got to move on, but Babar never found anything going, or baki out ho gaye aapke do khiladi. Uske ilawa to I felt ki Pakistan ki phati bhi hai ya unko haarne ka dar tha ya wo nervous the, ye to shuru se hi tha aur koi nayi baat nahi hai. Magar jahan main USA se bahut impressed tha ki jaise ab ye jo Nitin tha jisne Haris ki 5 run chahiye aakhri ball pe, the guy was like batting at like I think 12 of 16 or 13, like, you know, he 13 of 16 or something. He ends up 17 of 17 after he's at four, like clutch shot against. No, he ended 14 of 14. Yeah, 14 of 14. हाँ, जो भी था कि मतलब वो run a ball पे end up किया with that last ball chokka. He was not having, like, he was really struggling in those death overs. जो catch पकड़ा है इफ्तिखार का in the super over, you know, like that shot. It's a tough one for fielders to react to very quickly, क्योंकि वो ball आपको बहुत देर तक आपको depth नहीं समझ आती है कि कहाँ आ रही है और कितनी, और वो बहुत तेजी से नीचे आई है. The guy makes that ground, gets there, dives. I'm sure controversy लोगों को लगेगी. I felt there wasn't any clear evidence के ball it's an unfair catch. तो उस पे मतलब अगेन लाइक क्लच मोमेंट्स में, और वही मैं कह रहा था कि उससे पिछली बॉल पे चौका पड़ा था, लाइक वाइड गई थी, इट फेल्ट लाइक मे बी दे फॉल अपार्ट, लाइक द अमेरिकन्स नेवर फेल्ट अपार्ट, लाइक वही के एरन जोन्स का, चला हमें पता था कि वो पिछले मैच में भी, मगर जो उनका ये कप्तान जो है हु गॉट द 50, दे वर रेडी. या लाइक आई वही मैं कह रहा था कि पाकिस्तान के खिलाफ इन एसोसिएट साइड्स लुक लाइक they're completely experienced team, जैसा कि तुमने कहा कि मतलब लग रहा है कि ऑस्ट्रेलिया की तरह बाहर खड़े हैं कि आ जाओ भाई जिसे खेलना है खेल लो. They were up for it while Pakistan wasn't, and it was only that gap in class at some level कि Pakistan had a chance at the end. मगर वहाँ पे भी वही बिल्कुल सही बात है, the carelessness, the disjointedness, उसकी वजह से आप ये मैच हार गए, क्योंकि उन्होंने वो किसी भी लम्हे पे they didn't let that moment become too big for them. Like you barely saw the Americans doing something stupid, and keeper is throwing the ball there and no one is backing nothing up. And, wide open karai ja rahe hain yaar, matlab wohi main keh raha hu na that on paper and technically this is a thriller, like a super over win after a tie, but in spirit it was a ruthless execution of their skills. It really was. I've done like 37 out of 40 overs if you're dominating a game. Or sirf aapke aakhri 3 overs thode se tight gaye hain. Aur wo bhi thode se tight gaye hain. Yani you haven't been dominated in that. Aapne magar 37 overs mein you have dominated. Pakistan ka power play aapne destroy kara. Pakistan ka with bat and ball. Pakistan ka middle overs aapne khatam kare. You went after all their bowlers. Koi aisa bowler nahi hai Pakistan ka jo keh sakta ki haan aaj maine bahut achhi bowling throughout karai. Whereas US ke bowlers, chahe wo Ali Khan ho, chahe wo Nate Khawalkar ho, jo bhi ho, they all executed what they had to do. They bowled to their plans. Kenji at the start also, even Corey Anderson got one over in, man. Corey Anderson, jo apke purane zamane ka teen Corey Anderson lagta hai, bichara. He got an over in for 6 runs. They didn't send him out above, they didn't send him out above Nitish Kumar as well. There was some thought that maybe they'll bring the left-hander out, but they didn't. And Nitish did what he had to do, Or agar we, I think they pronounce his name House, Andres House, jo Haris ne se jo out kara tha, agar wo wicket nahi milti aapko, so this would have been an 8-wicket thumping. Uske baad se thodi si nervousness shuru hui hai, but otherwise it was like an 8-wicket thumping with like 3-4 balls to spare. Ye wo scene hone wala tha. बिल्कुल. इन फैक्ट आई थिंक मुझे बहुत अरसे, पिछले एपिसोड में भी बात हुई थी और मुझे बहुत अरसे से वही लग रहा था कि क्योंकि ये
आपके पास इतने स्ट्रक्चरल और इंस्टीट्यूशनल मसले मसाइल हैं और बहुत अरसे से चलते आ रहे हैं कि इट फील्स लाइक यू हैव टू हैव द एंड ऑफ दिस एरा. अब मसला यही है कि उसका वे फॉरवर्ड क्या है. लाइक मोस्ट नक्वी सोल्यूशन वॉज टू गो बैक टू बाबर, एंड द इशू फॉर मी इज लेस सो कि यू वेंट बैक टू बाबर, बट रियली देर इज नो लाइक लॉन्ग टर्म प्लान फॉर लाइक ओके दिस इज वेयर वी आर गोइंग नाउ. और बोर्ड अभी भी अपनी हरकतों में पड़ा हुआ है कि वो पेंटेंगुलर आ रहा है, फलाना आ रहा है, ढिमकाना आ रहा है. तो आई डोंट सी दैट चेंजिंग. बट मैं ये बात इसलिए भी कर रहा हूँ क्योंकि अब पाकिस्तान की अगली शिकस्त न्यूयॉर्क में इंडिया के खिलाफ है. आई फील इवन अगर वहाँ हम टॉस जीत भी जाते हैं और लाइक वी आर चेजिंग और व्हाटएवर इज इट्स दैट पिच, लाइक आई जस्ट इज लेट्स राइट दैट ऑफ. और फिर हमारे मैचेस आयरलैंड और कनाडा के खिलाफ है. अब कनाडा याद रखें, उन्होंने अमेरिकन अटैक के खिलाफ 193 रन या कुछ बनाए थे, राइट? दे हाँ, टू एंड या 90 प्लस. 197 आई थिंक। एंड हाँ, और आयरलैंड से हाल ही में पाकिस्तान मैच हार के आया है. तो दिस इज असेंशियली द ग्रुप ऑफ डेथ. एंड यार, आप अगर इंडिया से हार जाएं, आप अगर अगली गेम इंडिया से हार जाएं, तो यूएस हैव टू व्हाट दे हैव टू बीट They need one more win. दे नीड वन मोर विन एंड इफेक्टिवली दे आर गोना गेट थ्रू। ऑब्वियसली डिपेंडिंग ऑन हाउ द अदर्स प्ले आउट, बट नहीं, अमेरिका का आयरलैंड की बेसिकली रेट इतनी बुरी हो गई है, कनाडा आल्सो इज ऑन द रिसीविंग एंड। सो इफ इफ द यूएस विन अगेंस्ट आयरलैंड से, देन बॉस खुदाफिस। हमने दानियाल ने बड़ा प्यारा पीस करा है सीपीएल एक्सपीरियंस पे, कि पाकिस्तान का सीपीएल एक्सपीरियंस कितना हेल्प करेगा, बट पाकिस्तान माइट नॉट इवन मेक इट टू द वेस्ट इंडीज। I it definitely will not make it to the West Indies. I think it's kind of amazing that आप अभी भी बात कर रहे हैं कि अगर पाकिस्तान इंडिया से हारता है, मतलब किस हाँ, थियोरेटिकली एंड कि वो उसमें मैं ये नहीं, मतलब कि हाँ ये नहीं है पाकिस्तान की टीम हरा नहीं सकती इंडिया को, बट आप अमेरिका से मैच हार के आए हैं. द एवरी वन हेट्स एवरी वन, दिस इज लाइक ऑलरेडी अ नाइटमेयर. लाइक कि जो आपके सीपीएल एक्सपीरियंस वाले लोग हैं उसमें से इमाद इंजर्ड हो चुका है, आमिर हैड वाज हैविंग अच्छा गेम अंटिल दैट रियली रियली रिमार्केबली बैड सुपर ओवर. आजम खान का कॉन्फिडेंस और फॉर्म बिल्कुल तबाह श्योर हो चुका है. साइम का एंड कॉन्फिडेंस आई डोंट ब्लेम द पुअर गाय। उसके साथ जिस तरह का उसका जो रिएक्शन उसके ऊपर हुआ है ओवर द लास्ट कपल ऑफ वीक्स, इट्स डिस्गस्टिंग, इट्स टेरिबल। आई थिंक आई फील लाइक वी शुड से इट दैट जिस तरह की अब्यूज उस बेचारे को मिली है ना, दैट लाइक वट एवर यू आर मैन, लाइक आप जो भी आपने करा हो जिंदगी में, नोबडी डिजर्व दिस काइंड ऑफ पाइल ऑन फ्रॉम सोशल मीडिया एंड इट्स टेरिबल। एंड लाइक हम थोड़े बड़े हैं, एटलीस्ट आई एम एटलीस्ट ओल्डर देन ऑल ऑफ यू गाइस, एंड सो सोशल मीडिया इतना मुझे तंग नहीं करता है, लेकिन गाइस हु हैव ग्रोन अप विद सोशल मीडिया, पीपल चिल्ड्रन नाउ, यंगर पीपल नाउ, दे ग्रो अप विद सोशल मीडिया, इट्स अ बिग पार्ट ऑफ देयर लाइव्स, एंड फॉर अ बिग पार्ट ऑफ देयर लाइव्स टू क्रम्पल अपॉन हिम इन द वे दैट इट हैज, लाइक फॉरगेट हिज परफॉर्मेंसेस, फॉरगेट व्हाट ही इज एज अ प्लेयर, नोबडी डिजर्व्स दैट काइंड ऑफ लाइक हेट एंड ट्रोलिंग। इट्स downright terrible and disgusting, and like I hope that he comes through it in whatever way he can and he continues having a career, whether that's with Pakistan or with other leagues and other teams and all. I hope he kind of comes out. It's been truly disgusting and terrible जिस तरह की उसे abuse मिली है। और मुझे जो एक बात हैरानी हुई थी कि कि वही है कि आपका एक के पीछे जब पड़ जाते हैं, क्योंकि बिफोर ही ड्रॉप दोस कैचेस अगेंस्ट इंग्लैंड, उसके ऊपर जो एक और बड़ा इश्यू बना हुआ था कि उसने $100 के नोट से अपना यूं मुंह पोंछ रहा है और कर रहा था और ये वो. एंड एट दैट पॉइंट इट वाज जस्ट लाइक मैन क्या हो गया तुम लोगों को भाई. आपका किस इस दैट्स बिकम्स द टेनर ऑफ द मीडिया के हर वक्त आप बस किसी के पीछे पड़े हुए और वो चाकू निकले हुए. और उसी माहौल में वही कह रहा हूँ, लाइक जब आप पाकिस्तान क्रिकेट इतने अरसे से फॉलो कर रहे हैं तो आपको मौसम का अंदाजा हो रहा है, और अभी मौसम इज जस्ट इट्स एज बैड एज द मौसम मैं इन आपको पाकिस्तान फॉर द कैन आई लास्ट यू नो मंथ. आई फॉरगॉटन अबाउट दिस, बट आई एम जस्ट रिमाइंडिंग यू ऑफ दिस।
Like, this is quite amazing. I had forgotten, I but I can't think we see must it. have done it in. Can you see it I now? can't see it. No. Okay, it's from it's a tweet from Sri Bhavan, who says Usman Samuddin and Karachi Khatmal, you called it first in Batta fast. Congratulations for the prediction. Pakistan versus USA. I think we must have done it, right? We must have predicted something ridiculous like this. I know we did it because my mother like so मैं ये बात करना चाह रहा था क्योंकि हमारी हमारे खानदान में कुछ चंद शादियां हुई थी तो अम्मी ने खाना रखा था बारबेक्यू टुनाइट पे एंड वाह आई हैड मिसकैलकुलेटेड द टाइमिंग ऑफ दिस मैच सो आई थॉट कि 10:30 बजे शुरू हो रहा है तो आई शो अप देयर इन अ गुड मूड एंड सामने टीवी लगा और मैच चल रहा है आई एम लाइक ओ और 2 विकेटे गिर चुकी हैं और उसी वक्त यू नो देयर इज दिस फीलिंग इनसाइड ऑफ मी एंड आई वाज सो एंग्री एट माय सेल्फ क्यों पता था मेरा मूड सड़ चुका है एंड आई एम गोइंग टू बी हॉरिबल कंपनी एंड आई वाज और मैं मतलब यू नो लाइक आई एम ट्राइंग क्योंकि सामने भी स्क्रीन लगी हुई है हर जगह हाँ एंड आई एम ट्राइंग नॉट टू वॉच इट आई पुट माई फोन ऑन म्यूट बट इट्स इन मी एंड देर इज वन थिंग यू नो इफ पाकिस्तान इज लूजिंग टू लाइक ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड you know whatever I can deal with that but like this kind of match where you know this is a historic loss and this is a loss that like अगले 20 साल याद तक कमेंट्स में लोग आपके सी विल रखेंगे. हाँ, या राइट लाइक यू नो दैट इट्स नॉट रियली मतलब वही था कि मैच खत्म हो गया ना ठीक है हो गया एक मैच था क्रिकेट का बट ये जो मुझे पता था उस वक्त से कि ओ दिस इज गोइंग टू बी टॉर्चरस एंड देन आई एम गोइंग टू हैव टू लिव विद इट फॉरएवर दैट एंड आई वाज गेटिंग सो इरिटेटेड तो उस वक्त मेरी अम्मी कहने जा रही थी कि तो फिर तुमने पिछले एपिसोड में तो कहा था कि पाकिस्तानी मैच हार जाएगा सो प्रॉब्लम सॉल्व एंड बस आई वाज लाइक यू नो आई नो दिस नीड टू बिकम मोर सीरियस ऑन दिस और मे बी वी यार डोंट. एंड द थिंग इज दिस इज मतलब ना मुझे इसलिए बड़ी हैरानगी होती है कि हम क्यों देखते हैं मैचेस क्योंकि उस सारे वक्त मेरी सड़ी हुई है मेरी सड़ी हुई है मैं घर आया मेरी सड़ी हुई है मैं देख रहा हूँ सड़ रही है सड़ रही है सड़ रही है एंड द होल टाइम आई एम जस्ट लाइक हेटिंग माई सेल्फ आई नो दैट आई हैव बीन अ हॉरिबल पर्सन टू बी अराउंड फॉर एवरीवन एल्स एट दैट डिनर एंड देन कमिंग होम और यू नो उसके घर आके भी मैं अपने बिल्ले बिल्ले में भी गुस्सा हो रहा हूँ एक चुप चुप म्यूट के लगा के मैं कि मैच देखे जा रहा हूँ एंड उफ बहुत बहुत बैड वाइब्स थी तो एटलीस्ट खत्म हो गई है एंड या लाइक आई मीन मैं तो बहुत मैं यही चाह रहा हूँ आयरलैंड से भी हारे ताकि मतलब कोई बड़ा चेंज वेंज आए यू यार मगर नो यही तो नहीं होता है ना. अब होगा ना कि किसी तरह से एक कोई मिराकुलस विन आ जाएगी और फिर वही हम लोग जो ग्रुप पे बात कर रहे थे वो, यार अगर ये हो जाता है तो फिर वो हो जाएगा, फिर फलाना की बीवी की नहीं तबीयत तो खराब हो जाएगी और फिर उसका बाल ऐसे कटेगा और फिर शाहीन चश्मे ऐसे पहन देगा. और फिर अगर उस दिन सूरज इतने एंगल से गिर रहा हो ग्राउंड पे तो पाकिस्तान क्वालिफाई कर सकता है सुपर 8 के लिए. बट यही था कि ये ऑब्वियसली पिछले T20 वर्ल्ड कप में हो गया एंड यू नो इट वाज इट कंफर्म दैट बिलीव क्योंकि अब ये ODI वर्ल्ड कप में भी पाकिस्तान इस सूरत हाल में था और न्यूजीलैंड वाला मैच जब जीत गए थे हम लोग सो देयर वाज एन आउटसाइड चांस ऑफ लाइक मेकिंग इट और यहाँ पे भी आखिरी मैच क्योंकि हमारा आयरलैंड से है तो मुझे यकीन है कि अगर अमरीका हरा देता है इंडिया को और आयरलैंड से हार जाता है मिसाल के तौर पर सॉरी इंडिया और आयरलैंड से हार जाता है नॉट हरा देता है इंडिया को और यू नो सो देयर ऑन 2 wins एंड देन पाकिस्तान आयरलैंड विल हैव 2 wins एंड पाकिस्तान विल हैव 1 win एंड देन पाकिस्तान नीड टू बीट आयरलैंड ऑन द लास्ट डे और हम सब लोग के बस ये सब दुआ करें और पाकिस्तान जलील होकर हार जाएगा आयरलैंड से और यू नो एंड अप फोर्थ इन द ग्रुप इसमें मतलब मुझे तो ये इतना भी कॉन्फिडेंस नहीं है प्रिडिक्ट करते हैं कि हम कैनेडा को हरा देंगे बट I feel, you know, we can hopefully do that. But उससे पहले तो या कुछ ज्यादा कुछ यार सीन यू नो नहीं राइट नाउ होता आई एम नाउ रिमेम्बरिंग, मुझे याद आ रहा है हमने जो पिछले हफ्ते बात करी थी और जो हमने ये प्रेडिक्शन करी होगी. मुझे अब अच्छा खासा याद आ रहा है कि जब हमने ये बोला था ना तो उसमें तकरीबन 60% सीरियसनेस के साथ हमने शायद बोला हो. लाइक एटलीस्ट आई फील लाइक मैंने जो बोला था कि यूएसए कर सकता है, आई फील लाइक दिल से कोई एक जेन्युइन बात मेरी निकली थी. मैं सिर्फ मजाक नहीं कर रहा था. एंड आई नो इन हाइंडसाइट इट इज लाइक दैट, बट बिकॉज अगेन बायलैटरल्स
however much they mean. But Pakistan have looked like a very ordinary team. They have played like a very ordinary team who don't know how best to play this format. You know, ye I think ye saaf zahir. ये तो इस बात पे हम दोनों इत्तेफाक कर रहे हैं ना कि लाइक आई एम ब्लेमिंग इट ऑन यू नो ऑल दीज एक्सटर्नल फैक्टर्स यू आर पॉइंटिंग आउट टू द फैक्ट दैट द बायलैटरल्स आर यू नो शो बट द एंड रिजल्ट हम दोनों वही कह रहे हैं पाकिस्तान लुक रियली ऑर्डिनरी एंड टेरिबल फॉर अ लॉन्ग टाइम और उसी लिए मुझे मैंने जब पिछले हफ्ते कहा था तो आई वॉज क्वाइट सीरियस क्योंकि मुझे वही था कि जो आयरलैंड ने भी जब पाकिस्तान को हराया था तो उस वक्त आयरलैंड के बारे में बज था ऐसा नहीं था कि मतलब आयरलैंड बिल्कुल एक फारिग टीम थी और एकदम से पाकिस्तान दो हजार सात की बात कर रहे हैं 2007 की बात कर रहा हूँ हाँ हाँ उसमें तो आयरलैंड वर गुड लाइक दे वर अ साइड दे वर लाइक अ एंड दिस वाज लाइक देयर कमिंग आउट काइंड ऑफ पार्टी राइट बट दे वर ऑलरेडी अ बजी साइड एंड उसी तरीके से अमेरिका के साथ देयर वाज अ लॉट ऑफ बज इन दैट बांग्लादेश विन एंड यू नो दे हैड एरन जोन्स एंड लाइक वो मुझे फील आ गई थी कि ओ दिस इज नॉट द टीम पाकिस्तान should be facing home like ground you know, pe, in you front know, of home, adoring home fans it was ab, bound main, to happen abhi main pad raha hu babar ki post match and I think 2-3 minute mein hum log is pe conversation pe rok is topic pe rok de baat aur tournament aur india match ke bare mein thoda sa baat kar le I think looking ahead but babar ki abhi main comments pad raha tha he's spoken post match where he says that we failed to assess conditions properly. First six overs while batting, we didn't capitalize. And we were not up to the mark in the first six overs with the ball. Our spinners also did not take wickets in the middle. I laughed a little bit that our spinners, basically, aap Shadab, aapka ek spinner tha, aur Ifti Chacha ne, I think, ek over karaya, ek over karaya. So calling it spinners, plural, I don't know, like feels like a bit like, the plural is I was about to there. Give, wow Babar taking responsibility but then he did throw his bowlers under the bus eventually which yeah, he always managed top scored I am shocked ki usne ye nahi kaha ki hum log 10-20 run short the which you know we kar kara kya har dafa 160 pe pahunchte hain magar ha baki tournament ki agar hum baat kare I think India wale match ki like You know, एक तो वो ये कि at some level 30 साल के बाद मतलब the analysis kind of starts getting boring. We've only had like 3 good games, you know, and if you want to count the 2 Pakistan wins as good games, which weren't really actually good games for a neutral, तो एक अच्छा match हुआ है पिछले World Cup में और घट ये मतलब इंडिया हमेशा हमें कुत्तों की तरह हराता है पहली बात दूसरी बात कि वो पिच ही इतनी वाहियात है कोई तरीका नहीं है कि पाकिस्तान टॉस जीतेगा और अगर जीत भी जाए तो मुझे यकीन है कि मतलब वो यू नो बुमराह और पांड्या मतलब यू नो दे वन ऑफ देम एंड्स अप डूइंग द अनिल कुंबले एंड टेक्स ऑल 10 विकेट्स लाइक दैट वुड नॉट शॉक मी लाइक आई थिंक कि वैसे कि एक वो मैच है जिसमें पाकिस्तान की विन रेट इज लाइक 0.01% और उसके ऊपर आप ये भी कर रहे हैं कि उसको एक ऐसी पिच पे खिला रहे हैं जिसपे मतलब क्रिकेट भी सही तरीके से एटलीस्ट T20 क्रिकेट तो नहीं हुई है यार यू नो सो द यू नो एक तो दैट मैच हैज बिकम इंटरेस्टिंग संडी लाइक अगर टूर्नामेंट से पहले आप इस मैच को देखते तो थियोरेटिकली देयर वाज लिटिल राइडिंग ऑन इट राइट दोनों टीम को जीत जाना था सुपर 8 में भी पहुंचना था व्हाटएवर लाइक सीडिंग्स आपकी मैटर नहीं करती हैं बिकॉज़ वो ऑलरेडी प्री डिसाइडेड हैं तो बट ऑफकोर्स इन प्रैक्टिस इंडिया पाकिस्तान मैचेस ऑलवेज मैटर दीज मैचेस ऑलवेज मैटर टू सम डिग्री लेकिन अब और प्रेशर हो गया बिकॉज अब आईसीसी के ऊपर प्रेशर आ गया बिकॉज इन्होंने जो पिचेस बनाई हैं न्यूयॉर्क में दे हैव कम बैक एंड देयर एब्सोल्यूट डेस्परेशन के हम टूर्नामेंट न्यूयॉर्क में खेलेंगे आइकॉनिक सिटी में और हम टूर्नामेंट का अपने स्पोर्ट का सबसे आइकॉनिक मैच हम इस आइकॉनिक सिटी में खेलेंगे यू नो दैट डेस्परेशन हैज कम बैक टू बाइट देम नाउ विद द पिचेस दैट हैव बीन प्रोड्यूस्ड ये लाइक 10 पिचेस थी ड्रॉप इन पिचेस 4 प्रैक्टिस हैं 6 मैचेस की आई थिंक 4 गेम पिचेस हैं और 6 प्रैक्टिस पिचेस हैं प्रैक्टिस पिचेस में भी लाइक साउथ अफ्रीका अपेरेंटली रिफ्यूज टू बैट अगेंस्ट देयर ओन बोलर्स प्रैक्टिस में बिकॉज दे वर लाइक नहीं हमें इंजरी नहीं होनी है हम ये नहीं करेंगे और बोलर्स सिड मोंगा था है न्यूयॉर्क में ही विल बी कवरिंग द मैच तो वो बता रहा था कि नेट्स में
नेट बॉलर्स, एकदम एमेचर किस्म के नेट बॉलर्स, थोड़े से हैवी ऑफ बिल्ड, एमेचर किस्म के, वो ऐसे ऐसे बैटर्स को बीट कर रहे थे ना, गुड वर्ल्ड क्लास बैटर्स को बीट कर रहे थे कि जैसे कि पता नहीं किस तरह के बॉलर्स है। तो ये सीन है इन पिचेस का। तो अचानक से आईसीसी पे ये, एंड दैट्स व्हाई द आईसीसी रिलीज द स्टेटमेंट टुडे कि यू नो वी, यस वी एग्री दैट द पिचेस आर नॉट गुड बट वी आर ट्राइंग टू रेमेडी द सिचुएशन, बिकॉज उनके ऊपर सीरियस किस्म की प्रेशर आ गई है कि आपने योर मेक और ब्रेक गेम टू ब्रेक द गेम इन टू द यूएस, विच इज द इंडिया पाकिस्तान गेम, इन लाइक इसेंशली द कल्चरल कैपिटल ऑफ द यूएस इन न्यूयॉर्क, द स्पोर्टिंग इन सम वेज मे बी एंड कल्चर, डेफिनेटली द कल्चरल कैपिटल ऑफ अमेरिका, उसमें आपने ये गेम करी है, उसमें आपने एक स्टेडियम बनाया है एट क्रेजी कॉस्ट, आपने एक पॉपअप स्टेडियम बनाया है, उसमें अगर आपको अगर गलती से कोई ऐसी गेम मिल जाए जिसमें 80 ऑल आउट प्लेज 81 for 2 इन 10 ओवर्स, और उसमें आपके हॉस्पिटैलिटी स्टैंड की टिकट्स भी नहीं बिकी हैं, बाय द वे यू नो दिस इज ऑल्सो अनदर प्रॉब्लम दैट यू नो हॉस्पिटैलिटी स्टैंड टिकट्स फॉर इंडिया पाकिस्तान गेम इज अनहर्ड ऑफ फॉर देम टू नॉट बी सोल्ड, वो नहीं बिकी है। इतना प्रेशर अपने ऊपर इन्होंने कर दिया ना कि मैच की एक अलग कहानी भी चल रही है कि यार आपने इस पिच पे इस कंडीशंस में आप अपनी गेम को बेच रहे हैं यूएस में। आप न्यूयॉर्क में गेम्स देख लें, सो फार दे बीन टेरिबल गेम्स इन दैट सेंस, राइट? श्रीलंका बोल्ड आउट फॉर 77, आयरलैंड बोल्ड आउट फॉर 90 समथिंग, दीज आर नॉट लाइक गुड T20 गेम्स, एंड दीज आर द गेम्स दैट यू आर ट्राइंग टू ब्रेक इनटू अमेरिका विद, यू नो इससे बेहतर तो बेसबॉल ही कि आप कोई 9 इनिंग्स बॉटम ऑफ द 9th 7 आवर्स लेटर 1-0 स्कोर है वही देख लें, वो बेसबॉल उसने डजंट बेस टेक रन एक स्टील कर ली और व्हाटएवर क्रैप यू नो दैट दे डू, लाइक बेसबॉल यू मे एज वेल जस्ट वी स्टिक टू दैट। आई एम नॉट गोइंग टू अलाउ यू टू गेट अवे विद दिस लाइक कि बेसबॉल ने अभी हरी अप किया है. ओके, इससे जब इससे वो बेहतर तो आप स्लो 12 घंटे भी थे, एनएफएल की किकर जब को वो देख रहे स्लो हैं। भी थे तो उनका लॉन्गेस्ट गेम वाज द एवरेज T20 गेम. दे फिनिश 9 इनिंग्स इन द टाइम क्रिकेट्स फास्टेस्ट फॉर्मेट फिनिश फॉर या नाइन. बिकॉज देयर इनिंग्स इज लाइक कि मैंने एक हिट मार दी, बेस पे मैं जाके लेट्स खड़ा हो नॉट गया और लेट्स हाँ नॉट एक रन बन गया, अभी चलो यार बीच में ये ना चलो डालो यार कि हो गया तो यार, समर इसीलिए गेम अमेरिका समर गेम बेसबॉल लास्ट मुझे मनहूस स्पोर्ट लगती है. मगर ये जो क्रिकेट की और हरकतों पे है। अगर हम बात कर रहे ना तो उस पे वापस बात में लाना चाहूंगा. एक तो यही आई फील कि ये बिल्कुल हाँ प्रेशर आ रहा है फलाने का ना. द ओनली रीजन इट वुड मैटर इज इफ इंडिया लूजेस टू पाकिस्तान. लाइक इफ इट्स अ टेरिबल पाकिस्तान इंडिया गेम बट इंडिया No, विंस. I think it would matter if it's a terrible game. Even if India loses, नहीं even if क्योंकि Pakistan मैं loses, but it's a terrible game, spectacle. लुक बिकॉज आई फील द काउंटर फैक्चुअल बीइंग ऑफर्ड हियर इज इनकरेक्ट. क्योंकि कहा ये जा रहा है, आई एम नॉट सेइंग यू आर सेइंग दिस बट आई एम सेइंग कि कहा ये जा रहा है कि भाई ये आपका फ्लैगशिप गेम है और आपका अगर ये अच्छा मैच नहीं होगा हाउ आर यू ब्रेकिंग इट इनटू द यूएस. नो अमेरिकन इज गोइंग और नो वन इन द यूएस इज गोइंग टू टर्न टू फ्रिकन क्रिकेट ओवर वन पाकिस्तान इंडिया T20 गेम. क्योंकि इस लो तरीके से अमेरिका में स्पोर्ट मतलब फुटबॉल और फॉर्मूला वन हैव ट्राइड एंड सक्सीडेड एट मच बिगर लेवल्स फॉर डेकेड्स बिफोर दे ब्रोक थ्रू एट द लेवल. मतलब फॉर्मूला वन का भी कहते हैं ड्राइव टू सर्वाइव. इतनी सारी अमेरिकन जीपीज हो चुकी हैं, ऑस्टिन में बहुत बड़ी होती थी. इट्स लाइक दे गेट इट लाइक क्रिकेट की सोच इतनी स्टूपिड है कि उन्होंने मतलब दे वर या टेकिंग ऑन लॉन्ग आइलैंड होम ओनर्स एंड लूजिंग. And you know, like those are not a bunch of people who like who you can take on. Like it's not like freaking Dubai or some global south के आके आपने No, करप्ट yeah, that all is fine. Break into America, it won't happen. But for cricket internally, and for example, for the ICC as an organization to put up a game like this, which maybe does not go the distance, which maybe does not have full stands in a market that they're trying to break into, as an internal KPI, it's going to be a chamata in all their faces. That's what I'm saying. Like it's going to be a proper या chamata. आई थिंक कि वो जो वो यार वाली वैसे आज बात हमने सुबह में वो क्या रिपोर्ट शेयर करी थी, एक इकोनॉमिक रिपोर्ट आई है फ्रॉम अ कंसल्टेंसी फर्म व्हिच हैज कैलकुलेटेड, आई एम नॉट श्योर लाइक व्हाट द कैलकुलेशंस आर लाइक, बट इट हैज सेड दैट कि इस एक मैच का न्यूयॉर्क की इकोनॉमी पे इंपैक्ट होगा 78 मिलियन पाउंड्स का। और फिर हम दोस्तों से बात कर रहे थे तो फॉरन से कंपेरिजन आ गए कि यू नो 78 मिलियन डॉलर्स इज लाइक चंप चेंज, लिटरली इज चंप चेंज। ये इम्पैक्ट एक इकोनॉमी पे, लाइक यू आर लुकिंग एट अ स्मॉलर इंडस्ट्री देन लीगलाइज मैरिजुआना इंडस्ट्री, आई थिंक वी वर लुकिंग एट वाज वन थिंग, स्मॉलर चेंज देन वन ग्रेट हेडलाइन दैट चीमा
threw us at us was a New York detective, the cost of overturning trials that have gone to court because of a New York detective or something have cost more than like the $78 million impact. Taylor Swift's Pinky could do a tour of New York and she would be earning like, that Pinky would have a greater economic impact than cricket. एनीवेज मेरे घर पे लाइट चली गई है तो आपको मेरी शक्ल के बगैर ये शो देख रहा होगा. बट आई उस्मान, इफ जस्ट टू आईसीसी के बारे में हमने बात की, बट व्हाट दे वेदर दे गॉट इट राइट और नॉट, बट लाइक एक चीज जो उन्होंने बिल्कुल जिसकी आप दाद दे सकते हैं कि द टूर्नामेंट हैविंग न्यू टीम्स हैज बिन रियली फन. आज मैंने देखा नहीं है मगर युगांडा और पीएनजी ऑब्वियसली 78 for 7 beat 77, हाँ but it sounds like a classic kind of associate game. PNG, no sorry, who did Namibia and Oman tied? Namibia and नमीबिया Oman नमीबिया tied. आर प्लेइंग स्कॉटलैंड राइट नाउ, अभी गेम चल रही है एज वी मगर आर काइंड उनका ऑफ जो टाई रिकॉर्ड. मैच ओमान से हुआ था ना, जो सुपर ओवर में फिर हाँ जीता यस, था, नमीबिया और ओमान का टाइम मैच, वेरी फन गेम जो बाय द वे, वेरी फन गेम. रियली रियली फन गेम. आई थिंक जो हम पिछले एपिसोड में T20 वर्ल्ड कप के बारे में और खास तौर पे विद ऑल दिस एक्सपैंडेड टीम्स एक्साइटेड हो हाँ रहे थे, दैट गेम वाज सो मच फन. लाइक या वही आज आई डेविड थिंक यू मिशा पीएसएल हीरो. यस डेविड मीसा, ही लाहौर कलंदर सुपरस्टार, जो बाल भी उन्होंने स्ट्रेट वेट करा के अजीब सा एक वो लाहौरी टच अब बड़ा पता है लाए. किस तरह का कट हो गया है, मैं याद, पहले तो लंबे लंबे बाल थे ना, मगर अब उसने कट कर लिया है. जो दिस इज रियली सैड रेफरेंस, इनफैक्ट इट्स सो सैड आई एम नॉट गोना यूज इट, सो इट्स ओके, आई एम नॉट गोना गिव द रेफरेंस, इट्स ओ फाइन. वाओ डैम, या इट्स रियली कितना सैड, आई एम कॉन्शियस हो नॉट. गया. प्लीज हाँ बताओ, अब यू हैव टू टेल अस, नहीं, मैं नहीं कर सकता हूँ, बहुत ही सैड रेफरेंस है. लाइक एज इन ट्रेजिक, नो, इट विल रिवील टू मेनी सैड थिंग्स अबाउट मी देन एंड माई प्लीज कंजम्पशन ऑफ पॉप कल्चर, सो आई एम नॉट गोइंग टू. सो लेट्स मूव यू ऑन, हैव आई थिंक यू कांट, लाइक आई थिंक यू विल किल द शो इफ यू डोंट टेल अस. आई विल डू द रिवील इन द नेक्स्ट एपिसोड. खैर नहीं कर सकता, आई कैन नॉट डू इट, इट्स टू सैड. खैर तो एनीवेज एंड देन हाँ कुछ लम्हे के लिए लुक लाइक पीएनजी वाज गोइंग टू पुल ऑफ अ शॉकिंग अपसेट अगेंस्ट वेस्ट इंडीज. दे गॉट देयर हाँ एक्ट टुगेदर, बट वो भी मजा तो आया था वो मैच देखने में. या तो आई थिंक अदर देन जस्ट द एब्सोल्यूट डिबाकल एट न्यूयॉर्क, द टूर्नामेंट हैविंग ऑल दीज डिफरेंट साइड्स हैज बीन अमेजिंग. ऑफ कोर्स आज जिस अमेरिका ने पाकिस्तान को हरा दिया, सो दैट आई थिंक इज मोर या देन एनीथिंग एल्स यू कुड आस्क स्कॉटलैंड फॉर. ने, स्कॉटलैंड ने, इट वाज अ रेन हिट मैच और अल्टीमेटली दोनों साइड्स को 1 पॉइंट मिला, बट स्कॉटलैंड एक्चुअली हैड अ गुड गेम अगेंस्ट इंग्लैंड. दे सेट हिम अ टारगेट ऑफ 109 इन 10 ओवर्स. Wouldn't have been easy. They would have done it probably England, but it wouldn't have been easy, I don't think. So, lots of good games, and I guess यही चीज एक थी, which we were kind of thinking के this is what, this is the pleasure you derive from watching these matches, like watching matches of teams that you don't often watch, that you get some crazy games and you get crazy stories out of them. Above all, you guys just get crazy stories out of them. Okay, so well, next time when we come back, पाकिस्तान इंडिया से हार चुका होगा और क्या कहते हैं हम लोग, वर्ल्ड कप को फिर थोड़ा सुकून से एंजॉय कर सकेंगे. हाँ, जब बट पाकिस्तान वेस्ट इंडीज नहीं जा रहा होगा. या बट आई थिंक ये है कि जस्ट टू रैप अप आज की ये शिकस्त जो है कि हम दोनों ने कहा है कि आई थिंक आई कैन यू थिंक ऑफ अ वर्स डिफीट फॉर पाकिस्तान इन एनी आई थिंक फॉर्मेट. बिगेस्ट अपसेट दैट्स हैपेंड अगेंस्ट पाकिस्तान, लाइक आयरलैंड उस वक्त, उस जमाने की फिर भी ठीक टीम थी 2007 में. बांग्लादेश ने जब 99 में हराया था, तो देर वॉज प्रॉबली टू मच काइंड ऑफ कॉन्ट्रोवर्सी एंड स्कैंडल एंड स्पेकुलेशन स्वर्लिंग अराउंड एट दैट टाइम फॉर इट टू रियली रजिस्टर. और वो गेम भी थी, लाइक पाकिस्तान कुड इजिली लूज दैट गेम एंड स्टिल, लाइक देर इन अ गुड पोजिशन और व्हाटएवर. तो उसमें जेपर्डी कम थी. इस गेम में जेपर्डी सीमिंगली नहीं थी, एंड द यूएस, फॉर ऑल देयर डेवलपमेंट, फॉर ऑल देयर ग्रोथ, अभी भी एक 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 टीम है, दैट हैज जस्ट हैजंट हैड एक्सपोजर अगेंस्ट बिग टीम्स. सिंपल ट्रूथ ये है कि दे हैवंट हैड, दे प्रोबब्ली, आई एम प्रीटी श्योर दे वुड हैव हैड लेस एक्सपोजर अगेंस्ट द बिगर टीम्स देन फॉर एग्जांपल आयरलैंड हैड हैड व्हेन दे बीट पाकिस्तान, और दैट बांग्लादेश हैड हैड व्हेन दे बीट पाकिस्तान. दे बोथ हैड रेगुलर, फेयरली रेगुलर एक्सपोजर अगेंस्ट बिग टीम्स. खासतौर यूएसए पे हैड आयरलैंड की उस टीम में काफी खिलाड़ी थे जिन्होंने
हाई लेवल में इंग्लिश कंपटीशन में, या आई डोंट थिंक इंग्लैंड की टीम से किसी ने खेला था, बट डेफिनेटली दे ऑल प्लेड काउंटी क्रिकेट, सो दे हैड दैट एंड यू नो एक्सपीरियंस. दे गॉट गुड कंडीशंस, दे गॉट लाइक ओवरकास्ट कंडीशंस. जो जमाने में पाकिस्तान को जैसे ही क्लाउडी कंडीशंस मिलते थे तो आपको पता था कि आपकी बैटिंग तो यहीं पे इतनी. आज यू नो बाबर कह रहे हैं कि हमने असेस नहीं करा सही कंडीशंस. द पिच वाज अ गुड पिच, देयर वाज अ लिटिल बिट ऑफ स्विंग दैट वी गॉट अर्ली ऑन, बट इट वाज अ गुड पिच. इस पे आपको रन्स बनाने चाहिए थे और आपने नहीं बनाए. एंड यू नो सो बट आई डोंट थिंक इन लाइक लाइक ऑब्जेक्टिवली स्पीकिंग इससे बड़ा अपसेट I don't know, like you know, even accounting for the fact that T20 mein shortest formats mein is tarah ke results zyada hote hain, I still think to lose to the US side at the opening game of World Cup already with like even accounting for recency bias as well, it's got to be one of the biggest upsets for Pakistan, if not the biggest. Sorry, I meant yeah. मेरे ख्याल में इससे बड़ा मुझे तो कोई समझ नहीं आ रहा है. और I think कि 2007 के साथ यही similarity है कि you know you lose a match that shouldn't have had any jeopardy but probably ends up knocking you out against an associate team. Magar I think jo ek fark mein kahunga ki Ireland wale match mein Pakistan it was a lot closer for a lot longer. Like Pakistan was really never in this match until the bowlers kind of get them into it right at the end. And then they throw that away at the super over as well. Like ki wahi jo baat thi ki agar aap is match ke 42 over the तो उसमें जो है 40 में अमेरिका वाज अ बेटर टीम, लाइक नॉट 40 चलो लाइक यू नो 38 36 38 में अमेरिका वाज अ बेटर. 38 ओवर कर लो 38, दैट्स स्टिल यू नो दैट्स लाइक सुपर ओवर में आपने गेम खत्म कर दी थी पहले ही ओवर के बाद, यानी आपको पता था कि पाकिस्तान विकेट तो नहीं चेस करेगा सुपर ओवर में. तो सुपर ओवर में आपने हाफ स्टेज पे गेम, पाकिस्तान की तारीख का ये सबसे बड़ा, एंड दैट्स ग्रेट. लाइक आई फील you know what an auspicious time to be alive, but we've podcasted through a historic moment in our lives. I swear, enough for several lifetimes, but that's it from Batta Fast, from me and Usman, and we'll be back next week. Till then, take care, bye bye.